जूपी ऐप में लूडो खेलकर आप रोज़ाना 5,000 रुपये तक कमा सकते हैं, बिल्कुल आसान तरीके से। इसके लिए दोस्तों जूपी ऐप के बारे में आपको फुल जानकारी लेनी होगी। फुल जानकारी के लिए आपको हमारे चैनल पे विज़िट करना होगा, वहाँ पर फुल वीडियो वॉच करना होगा। आपको वहाँ पर पूरी जानकारी मिलेगी ए टू जेड, कैसे आप लूडो खेलेंगे, कैसे आप पैसा डिपॉजिट करेंगे, कैसे विड्रॉल करेंगे और आप अपना अकाउंट कैसे बनाएंगे। ए टू जेड आपको पूरी जानकारी मिलेगी। अगर जो वीडियो आपको पसंद आई हो, दी गई जानकारी अगर जो आपको हेल्पफुल लगी हो, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। जय हिंद।